हेलो गाइस, आप सभी का किचन ऑफ पाहुल में स्वागत है। आज हम एक नई रेसिपी के साथ आए हैं और इसको झटपट से आसानी से घर में बना सकते हैं। इसका नाम है झटपट से बनने वाली घर में कैंडी। और इस कैंडी को हम यूज़ करते हैं जब बच्चों को सर्दी लग जाए, उनका गला ख़राब हो जाए, बच्चे हो या बड़े, हम सभी के लिए ये इसका यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब जानते हैं इस रेसिपी के बारे में। इसके लिए हमें क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए, पहले मैं उनके बारे में बता देती हूँ। उनके बाद हम इन्हें बनाना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें हम लेंगे 2 हरी इलायची है और जे 10 पीस काली इलायची के हैं। जे छोटा सा एक टुकड़ा दालचीनी का है। जे थोड़ा सा चुटकी भर एक काला नमक है। 1 पीस जे दालचीनी का है और 2 जो छोटे हैं लौंग, पंजाबी में हम लौंग कहते हैं इसे। और इस सारी सामग्री को हमने जो है क्या करना है, इसका पाउडर बना लेना है। और मैंने आपको बता देती हूँ, मैंने इसका पाउडर बना के रख लिया है। ऐसे आपने पाउडर बना लेना है। और ये मैंने ली हुई है एक कटोरी मैंने चीनी की, जो मैंने मिश्री ली हुई है, इसको मैंने पीस के ऐसे एक कटोरी कर ली है इसको। तो अब हम रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अब हम इस गैस को जला लेते हैं। इसको हमने जला दिया है और इसमें हम थोड़ा सा घी ऐड करेंगे। थोड़ा सा घी ऐड करेंगे ताकि नीचे ना जले। इसको थोड़ा सा जी हमने घी डाल दी, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा नहीं डालना अभी। तो उसके बाद हम थोड़ा सा 1 चम्मच पानी भी पहले हम इसको डाल देते हैं। सारी जो हमने ली हुई है, आप चाहें तो आप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं चीनी का इस्तेमाल नहीं करती हूँ, इसलिए मैंने जो मिश्री ली हुई है। तो आप चाहें तो इसकी जगह पे आप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हमने जो है चीनी को, इस मिश्री को हमने पूरी तरीके से पहले मेल्ट करना है और बाद में इसको चाशनी बनने देते हैं। अभी जब इसकी कंसिस्टेंसी हो जाए कि जब पकने लगता है, झट से बन जाती है ये घर में। तो अब ये फ्लू भी चल रहा है अभी, तो मेरे बच्चों को भी ज़ुकाम हुआ था। तो बच्चे वैसे तो जो है खाते नहीं हैं मेडिसिन, तो उन्हें बड़ी कड़वी लगती है, कई तरीक़ों से आती है जो बनकर, और इसलिए मैं जो घर से बना देती हूँ उनको, और ये उन्हें बहुत पसंद आती है। आप भी अपने बच्चों को बना कर दीजिए, उन्हें मुझे लगता है कि बहुत पसंद आएगी। बिकॉज़ इसमें जो भी चीज़ें पड़ी हैं वो इससे थोड़ा सा बना देती है, बढ़िया फ्लेवर देती है। तो इसलिए आप भी ज़रूर इसको ट्राई कीजिए और मुझे खाकर बताना है कि आपके बच्चों को कैसे लगी है। कमेंट ज़रूर करा कीजिए, लाइक भी कीजिए। जब भी बच्चे, जब बड़ों का गला भी ख़राब हो जाए या उनको ज़ुकाम हो जाए, तो ये सारी चीज़ें जो मैंने डाली हैं ये बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। तो इसकी जो मैंने आँच है उसको धीमी कर दिया है, बिकॉज़ ये जले ना। तो इसको चलाते हुए चलना है। तो जो है डालेंगे वो सारे इंग्रेडिएंट्स जो हमने किए हैं, उसका पाउडर बना के जो रखा हुआ है वो हम खीर में डालते हैं। बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। पहले भी मैंने बनाई थी तो मेरे बच्चों ने बहुत पसंद की और उनका गला भी ठीक हो गया। इससे खांसी भी ठीक हो जाती है और गला भी ठीक होता है। तो इसलिए आप ज़रूर ट्राई करें और घर पर बनाई हुई आप उनको जो टॉफ़ी दें। तो एक तो बच्चे बड़े शौक़ से टॉफ़ी का नाम सुनकर ही खा लेते हैं और इससे ठीक भी हो जाते हैं। तो अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा, जो मैंने नमक रखा था वो भी डाल देते हैं।
तो देखो दोस्तों, अब ये बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे जी। हमने ना इसको ऐसे थोड़ा थोड़ा सा लेके ऐसे डालते जाना है। आप जो सी मर्जी शेप भी दे सकते हैं इसे। तो ऐसे मैंने ये प्लेट भी ली हुई है। छोटे साइज़ की, बड़े साइज़ की, जैसी आप चाहें जैसा उसको डाल सकते हैं। गर्म है, थोड़ा ध्यान से कीजिए। अब हम एक और प्लेट ले लेते हैं जिसमें हम निकाल लेते हैं इसको। आप ज़रूर ट्राई करें इसको घर में और मुझे भी बताएं कि कैसी लगी आपको। अभी ये 5 मिनट में ठंडी हो जाएगी, फिर मैं आपको बताती हूँ कि कैसी लगी। जो ये देखिए दोस्तों, अब ये बनकर तैयार हो चुकी है और देखिए ऐसे खड़क रही है। तो ऐसी आप भी कैंडीज़ घर में बनाएं और अपने बच्चों को दें और उनका तुरंत जो गला है और जुकाम है वो ठीक हो जाएगा। अब हम इसके ऊपर ये चीनी जो हमने रखी थी मिश्री को पीसकर, उसके हम इसके डस्टिंग कर देते हैं। तो ये आपस में जो चिपकेगी नहीं। तो ऐसे हमने जो बना लिए हैं, और बच्चों को खिलाएं और ख़ुद भी खाएं और अपना गला ठीक करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप इसको लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। धन्यवाद।